राणा जी की जय। राणा जी की जय। आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। होली मुबारक हो। होली मुबारक हो। बड़ी रानी माँ, देखिएगा इस बार जहाँ राणा जी है ना, अगली बार वहाँ हमारे कुंवर जी होंगे, और वो इन सब भिकमंगों के आगे से हाथ नहीं जोड़ेंगे। आप ठीक कह रही हैं कुंवर रानी जी। और आप जानती हैं बड़ी रानी माँ, हमारे कुंवर जी इस पूरी दुनिया के सबसे अकड़ू राजा होंगे। जीते रहिए राणा जी। बड़ी रानी माँ, होली मुबारक हो। आपको भी राणा जी। होली में हवा में ही कुछ ऐसा होता है कि बड़े से बड़े विश्वामित्र का मन डोल जाता है। राणा जी कैसे बेचैनी से हमें तलाश कर रहे हैं, पर हम आपको खुद पर पहले रंग नहीं डालने देंगे राणा जी। होली मुबारक हो लड़की। हम प्रार्थना करते हैं कि तू और राणा जी इतने नजदीक आ जाएं जैसे दो रंग खुल के एक हो जाते हैं। इरादा तो वही है बड़ी रानी माँ, लेकिन संभल के, चढ़ने से पहले ही रंग फीका ना पड़ जाए। तू होली नहीं खेल रही? खेलेंगे बड़ी रानी माँ, पहले हम राणा जी को रंग लगाएंगे, उसके बाद वो हमें। और उससे पहले कोई तुझे रंग लगा दे तो आमेर कोट की रानी बुरा मान जाएगी। आमेर कोट की रानी? अच्छा, ये हाथों में क्या है? आप अच्छे रंग है ना बड़ी रानी माँ। बहुत अच्छे। बुरा मानो के भला होली है। सॉरी। होली शुरू करो भाई। एक बार राणा जी हमारे करीब आ जाएं तो इस बुढ़िया के चेहरे पे कालीख न मलदी तो हमारा नाम रानी राकेश्वरी नहीं। पर राणा जी है कहाँ? आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको भी। सावित्री कहाँ? नहीं हूँ, सावित्री को तो हमने नहीं देखा। तो सावित्री चली कहाँ गई? तुम्हारी चाची सास है, कोई देवरानी नहीं है तुम्हारी। हंसी ठिठोली ना हमारे साथ मत करो। हम हर खेल जीतने के लिए खेलते हैं, और इस खेल में भी जीत हमारी ही होगी। चाहे कितनी भी कोशिश कर लो राकेश्वर, आखिर में हार तुम्हारी होगी। हमें अपने रंग में रंगना तुम्हारे बस की बात नहीं है। अगर आपको अपने रंग में रंगना हमारे बस की बात नहीं है राणा जी, तो किसके बस की बात है? वो तो हम भी नहीं जानते। पर हम जानते हैं राणा जी, आप पर रंग लगाने का हक सिर्फ हमारा है, और आज यह काम आप पर जता कर ही रहेंगे। उसके लिए हमें आपको तब पकड़ना होगा जब आप बिल्कुल बेखबर हो।
हम भांग नहीं पीते। भांग नहीं, ये तो भोलेनाथ का प्रसाद है। तो तुमने हमसे झूठ कहा? हमें कहा था कि तुम होली नहीं खेलती, हमें रंग नहीं लगाने दिया, पर किसी और से रंग लगवा दिया। रज्जा जी, मैं थारी नौकर सू, थारी जागीर ना सू। ये आमिर कोट है और यहाँ हमारी हुकूमत चलती है। थारी हुकूमत आमिर कोट पर से, मारे मन पे ना से, मारा मन मारे मर्जी का मालिक से। मने कौन रंग लगा सके और कौन ना लगा सके, जो मारी मर्जी से। और हमारी मर्जी का क्या? हमारी मर्जी का आप खुद जाने। तो हमारी मर्जी है कि हम तुम पर रंग लगाएंगे और ये मर्जी भी हम खुद ही पूरी करेंगे। ओके है ना राजा जी, सूरदास से रास्ता नहीं पूछा जाता। ये जिसे अपने ही असली अंग याद ना हो, उससे रंग लगवा के क्या फायदा। ये लीजिए होली का प्रसाद। हम नहीं पीते। राना जी नहीं पियोगे तो होली के त्योहार का और भोलेनाथ का अपमान होगा। राना जी, अगर महादेव का सम्मान करना ही है तो एक ग्लास क्यों, दो ग्लास सम्मानित कीजिए। सब रंग बड़े सुहाने हैं, हम तेरे दीवाने हैं, हम आशिक मस्ताने हैं।
कीमत सुनियो नैनो कीमत मानियो रे नैनो कीमत सुनियो नैनो कीमत सुनियो रे नैना ठग लेंगे नैना ठग लेंगे हमें यहां से ले चलो लाखन बहुत बहुत दूर जगह देख लिया हमने सोना को आखिर ये सोना गई कहाँ ये राणा जी गए तो गए कहाँ आशीर्वाद देने आएंगे।
आपने कहीं सोना को देखा? हम खुद राणा जी को ढूंढ रहे हैं। देखिए दोनों पता नहीं कहाँ चले गए। एक काम करते हैं, मैं यहाँ देखता हूँ और आप नौकरों के कक्ष में जाके देख लीजिए। ठीक है। आपने वादा किया था रानी गायत्री कि आपका ये पालतू जानवर अपनी औकात नहीं भूलेगा, लेकिन अब आपको इसकी कीमत अपनी जान देकर चुकानी होगी। जान देकर। कुंवर जी, हमें आपसे कुछ बात करनी है। हमें बहुत जरूरी बात करनी है आपसे। आज तुम खुद को हमारे रंग में रंगने से नहीं बचा सकती गायत्री। इश्क तो एक इबादत है।
दोनों।